जब आप आंखें खोलकर छींकते हैं तो आपकी आंखें वास्तव में गिर सकती हैं, लेकिन यह सच नहीं है। देखो, छींकने से आपके फेफड़ों से हवा आपकी नाक और मुंह की ओर निकलती है, जो 100 मील प्रति घंटे की गति से यात्रा करती है। और अगर आप अपनी आंखें खोल कर रखते हैं तो दबाव ऐसा महसूस करा सकता है जैसे वे फटने वाले हैं, लेकिन यह असंभव है। इसका कारण यह है कि आपकी आंखें मांसपेशियों और लिगामेंट्स द्वारा अपनी आंखों के गड्ढों में सुरक्षित रखी जाती हैं, जिससे वे गिर नहीं सकती।